नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने क्रेजी ट्रक एजुकेशन पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। आपका अपना ही चैनल क्रेजी ट्रक एजुकेशन पॉइंट यूट्यूब चैनल आपका तहे दिल से स्वागत करता है। जी हाँ दोस्तों, आपका प्यारा पसंदीदा चैनल जो कि भारत का नंबर 1 चैनल सटीक और सही न्यूज़ देने वाला एकमात्र ऐसा चैनल जो कि यूट्यूब पर आपको सही और सटीक जानकारी देता है। तो आज जो बात करने वाले हैं, रेलवे ग्रुप डी परीक्षा तिथि जारी। जी हाँ दोस्तों, एग्ज़ाम डेट कब है पूरी जानकारी हम आपको दिखाएंगे। तो रेलवे ग्रुप डी की जो परीक्षा है, भारी मात्रा में परीक्षा देने वाले हैं। 1 करोड़ प्लस युवा, भारतीय युवा इंतजार कर रहे हैं इस परीक्षा के लिए। तो हम बात करेंगे, पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिएगा कि आपको कैसे तैयारी करनी है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो के लास्ट में हम आपको ये भी बताएंगे कि आपको किस माध्यम से एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है और अब आपकी एग्ज़ाम डेट कब है। तो यार, वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो यार क्रेजी ट्रक एजुकेशन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ ही साथ दोस्तों घंटी का भी बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आप देख पाएँ उसे सबसे पहले। तो यार ये बिल्कुल फ्री है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा के सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलते हैं दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने मेन मुद्दे की तरफ। तो यहाँ से दोस्तों पूरी जानकारी प्राप्त कर लीजिएगा। आप देखिएगा आरआरबी ग्रुप डी, ठीक है, यहाँ से आप देख पा रहे होंगे आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम डेट 2019। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड जल्द, जाने पीईटी परीक्षा की कैरियर। ठीक है, क्राइटेरिया क्या क्या है पूरी जानकारी आपको दी जाएगी दोस्तों। देखिएगा, भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से 1 लाख पदों पर भर्तियों के लिए लिखित एग्ज़ाम दिसंबर में आयोजित किया जाएगा। लिखित परीक्षा में पास होने वाले अभ्यर्थियों को पीईटी एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहेगा। पूरी जानकारी हम आपको दिखाएंगे दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ठीक है, तो भारतीय रेलवे बोर्ड आरआरबी दोस्तों, आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम 15 दिसंबर के बाद आयोजित किया जाएगा, जबकि एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट पर दिसंबर के पहले सप्ताह में जारी ही हो जाएगा। अभी तक जो सूत्रों के माने तो दोस्तों दिसंबर में आपका एग्ज़ाम के लिए फर्स्ट वीक में एडमिट कार्ड आपकी वेबसाइट पर आ जाएंगे। ठीक है, एडमिट कार्ड आ जाएंगे। ठीक है, अब साथ ही साथ मैं आपको जानकारी दे दूं कि आपके जो एडमिट कार्ड जारी होने से पहले आपका डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, आपका एग्ज़ाम सेंटर सिटी, ये आपको जानकारी दे दी जाएगी। उसके बाद एग्ज़ाम होने से पहले एग्ज़ाम होने से 10 दिन पहले ही आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। ठीक है, आरआरबी ग्रुप डी एडमिट कार्ड जारी होने के लिए अभ्यर्थी ऑफिशियल विभाग की वेबसाइट पर, ये ऑफिशियल की विभाग की वेबसाइट है, इस पर जाके चेक कर सकेंगे। आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम डेट एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत पड़ेगी। हालांकि भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड जारी करने को लेकर किसी भी निर्धारित तिथि का ऐलान नहीं किया गया है। आरआरबी ग्रुप डी की एग्ज़ाम के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की सलाह है कि ऑफिशियल विभाग की वेबसाइट समय समय पर चेक करते रहें। तो यार, और साथ ही साथ अपने चैनल के साथ बने रहिएगा। जब भी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होगा तो आपको अवश्य जानकारी दे दी जाएगी, और आपको डाउनलोड करके भी दिखाऊंगा किस प्रकार से आपको, किस टाइप से आपको डाउनलोड करना है एडमिट कार्ड। यदि रात के 12 बजे भी खबर आती है तो आपको रात के 12 बजे की ही वीडियो आपको दे दी जाएगी दोस्तों। आप उस बात से निश्चिंत रहिएगा, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। ठीक है, देखिएगा दोस्तों, भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड यानी कि आरआरबी की तरफ से 1 लाख पद थे, उसमें नियुक्ति की जाएगी, लेकिन उसके लिए लिखित टेस्ट होगा पहले, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही चयन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। फिजिकल के लिए मैं आपको जानकारी दे दूं तो आरआरबी ग्रुप डी की फिजिकल पीईटी टेस्ट के लिए पुलिस अभ्यर्थियों को 35 किलोग्राम यानी कि 35 किलो वजन लेकर 100 मीटर दौड़ना पड़ेगा, और साथ ही साथ पुरुष अभ्यर्थियों को 1000 मीटर 4 मिनट, कितनी 4 मिनट 15 सेकंड में दौड़ना होगा। ठीक है,
ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ महिला की यदि मैं बात करूं तो उनके लिए 20 किलो वजन है, 100 मीटर चलना होगा उनको। इसके अलावा साथ ही साथ 1000 मीटर 5 मिनट 40 सेकंड में दौड़ना भी होगा, ठीक है। और जैसे ही कोई जानकारी आती है तो यार अपने क्रेजी ट्रक एजुकेशन पॉइंट यूट्यूब चैनल पर आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ सबसे सही और सटीक जानकारी दे दी जाएगी। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। और यदि दोस्तों वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक के साथ ही साथ यदि चैनल पर पहली बार विजिट करें तो यार चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद साइड में घंटी का भी बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम जब भी कोई न्यू वीडियो लेके आएँ तो यार आप देख पाएँ उसे सबसे पहले। ये बिल्कुल फ्री में है और दोस्तों हम आपको फ्री में जानकारी देते रहेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, बहुत जल्दी मिलेंगे कोई नेक्स्ट और न्यू वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।